हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बहुत ही शानदार स्मार्टफोन। नाम क्या है? पोको X2। तो हम इसको अनकवर करके दिखा रहे हैं, अनबॉक्सिंग करके। तो ये रहा, ये हम ऑनलाइन मंगाए हैं फ्रेंड, ये फ्लिपकार्ट से आया है, आप देख रहे हैं। आगे हम देखते हैं। और देखिए, ये अनबॉक्सिंग का प्रोसेस पूरा होने वाला है। और इसमें पत्थर निकला है। और देखिए, ये देखने में बहुत काफ़ी सुंदर है। इसका पर्पल कलर है, कलर पर्पल है। ब्लेड। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, 4500 mAh का बैटरी। और ये स्नैपड्रैगन इसका प्रोसेसर है। और कैमरा इसका 64 मेगापिक्सल का है। फ्रेंड, आगे देखते हैं। और ये प्रोसेस अनबॉक्सिंग का प्रोसेस पूरा होने वाला है। इसमें देख सकते हैं, साथ में दिया हुआ है एक बहुत ही शानदार फ्लेक्सिबल कवर। फ्लेक्सिबल फ्लिप, आप वही फ्लेक्सिबल बहुत शानदार क्वालिटी में ये कंपनी के द्वारा दिया गया है। अब देखिए, ये सेट बहुत शानदार सेट है, पर्पल कलर में। बस हो गया। और देखिए, ये प्रोसेस अनबॉक्सिंग का अंत होते हुए इसमें साथ में मिलता 27 वाट का चार्जर, 27 वाट का चार्जर। और ये बहुत काफ़ी खूबसूरती के साथ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। बस हो गया। ओके बाय ऑन कर। और देखिए, ये ऑन करके आपको दिखा रहे हैं हम। बहुत स्मार्ट फ़ोन है ये, बहुत अच्छा क्वालिटी में आया है दोस्तों। फिंगरप्रिंट इसका बगल में दिया है, साइड में। और ये साइड में इसका फिंगरप्रिंट है, ये साइड में, ये देखिए यहाँ पे फिंगरप्रिंट है। अप डाउन बटन है। और ये इस प्रकार सेट ऑन होते हुए कहाँ से करेगा विक्रम सिंह, कहाँ से करेगा बताइए। और उम्मीद है कि आपको ये फ़ोन अच्छा लगेगा। बड़ा काम की होगी। बेचते हैं तो उसको 60